कैमरा को। इनका मेकअप अच्छा होता है बट एंगल थोड़ा वियर्ड होता है। ट्यूटोरियल देखना था, डॉक्यूमेंट्री नहीं, क्योंकि ऑडियंस तो मेकअप वीडियोस देखने जाती है ना, लेकिन उनको दिखता अलग अलग एंगल से वो लड़कियां। मतलब ऑडियंस भी कंफ्यूज, ये ब्यूटी वीडियो है या बाउंड्रीज टेस्ट। सिंपल सी बात है, प्रोफेशनलिज्म सिर्फ ब्रश से नहीं रेस्पेक्ट से भी मेजर होता है। क्लाइंट की ट्रस्ट इक्वल्स ब्रांड की फाउंडेशन। फाउंडेशन हिल गया ना यहाँ तो काउंटर भी काम नहीं आता। मेकअप आर्टिस्ट का काम होता है कॉन्फिडेंस बनाना, पर यहाँ कॉन्फिडेंस के साथ साथ क्लाइंट का कंफर्ट भी गायब हो जाता है। ब्रश हाथ में है पर बाउंड्रीज फ्लोर पे घिरी हुई है। इनका कैमरा के एंगल को देख के लगता है प्रॉब्लम सिर्फ एक है, फेस पे रहना ही नहीं है। क्लाइंट बोल नहीं पाती क्योंकि वो तो ट्रस्ट के साथ आई होती हैं। उनके दिमाग में तो यही चल रहा होता है ना कि